हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है खालिद और आप देख रहे हैं टेक्निकल यूट्यूब चैनल। आज मैं न्यू वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। इसमें मैं आपको बताऊंगा अपनी रिंगटोन कैसे बनाएं या कैसे डाउनलोड करें। आज मैं यही बताऊंगा। और आप अपनी मोबाइल में कोई भी चोरम ओपन करें, जैसे यूसी ब्राउज़र में जैसे चोरम ओपन करता हूँ। यहाँ पे लिखना है आपको गूगल। इस पर लिखना है FDMR लिखकर, और आप अपना नाम कोई भी लिखें। जैसे कि मेरा नाम है खालिद, मैं खालिद ही लिखूँगा, KHALID। ऐसे लिखकर अपना सर्च करें और ये देखो आ गई। एक्सक्यूज़ मी मिस्टर खालिद, प्लीज़ बैकअप द कॉल। खालिद प्लीज़ बैकअप द कॉल। खालिद महमूद प्लीज़ बैकअप द कॉल। खालिद भाई फ़ोन उठाएं। और ये देखो मिस्टर खालिद प्लीज़ बैकअप द कॉल। मैं यही डाउनलोड करके दिखाता हूँ आपको। ओह सॉरी फ्रेंड, ये है। सॉरी फ्रेंड, शुरू से गूगल FDR। थोड़ा सा मेरा नेट स्लो है, इसलिए सॉरी फ्रेंड। इस पे क्लिक करता हूँ। और नीचे जाके ये देखो डाउनलोड। मेरा डायरेक्ट विडमेट में चला गया और यहाँ पे प्ले। Excuse me, Mr. Khalid, please pick up the phone. Excuse me, Mr. Khalid, please pick up the phone. Excuse me, Mr. Khalid. ये देखो फ्रेंड मेरी डाउनलोड हो गई। मैंने विडमेट में डाउनलोड की है। Excuse me, Mr. Khalid, please pick up the phone. Excuse me, Mr. Khalid, please. ये देखो फ्रेंड मैंने डाउनलोड किया। आप भी ऐसे ही करना। अगर आपको कोई भी तकलीफ़ हो तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब दूंगा। आज के लिए इतना ही फ्रेंड। अगर ये मेरा आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक भी करना, और इस वीडियो को शेयर करना। मैं रोज़ न्यू वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, आपको फ़ायदा बहुत होगा। मेरे चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।